इसको थोड़ा सा ऐसे रब कर लेंगे। उसके बाद एक स्केल से इसे काट लेंगे। इसके बाद इस पीस को अलग कर लेंगे और ये जो हमारा पेज है अब इसको ओपन कर लेंगे। दूसरी साइड पे भी ऐसे कर लेंगे। ये बिल्कुल आराम से आपने करना है ताकि बहुत सही से बने। जो फालतू साइड्स हैं आप उन्हें काट सकते हैं। उसके बाद ऐसे फिर हमने पेज को ऐसे हमने हाफ कर लेना है। हाफ में फोल्ड करना है, काटना नहीं है। उसके बाद जितना हाफ है, ये लाइन जो आप देख रहे हैं इस पे हाफ कर लेना है इतना। दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही करेंगे, हाफ कर लेंगे इतना। देखिए बिल्कुल बराबर होना चाहिए। ये मेरा थोड़ा सा सही नहीं है, इसको बराबर कर लेते हैं ऐसे। उसके बाद ऐसे कर लेंगे। ऐसे बराबर हो गया। उसके बाद हम इसको भी हाफ कर लेंगे। तो सही से बराबर करना है। उसके बाद जितना ये हाफ किया था उस पर रखना है ऐसे। देखिए दोस्तों बहुत ही इजी ट्रिक है, बस हमारी बोर्ड तैयार होने वाली है। तो चलिए देखते हैं। ये ऐसे यहाँ तक जितना फोल्ड हुआ है ना उतना अंदर हम करेंगे ऐसे। उसके बाद दूसरी को भी ऐसे ही कर लेंगे और ऐसे इसको पैक कर देंगे। ये साइड ऐसी हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों दूसरी साइड भी ऐसे ही कर लेंगे हम। इतना कर देंगे। उसके बाद इस तरह इसको रब कर लेंगे। दूसरी साइड को भी ऐसे ही रब कर लेंगे। ये ऐसे तो पहले अंदर फोल्ड करेंगे फिर बाहर और अब दूसरी साइड पे। तो ये देखिए दोस्तों हमारी डबल बोर्ड तैयार है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारी वीडियोस को लाइक कर दें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ऐसी वीडियोस पसंद आती हैं। और अगर आती हैं तो मैं इसलिए इस तरह की आपके लिए और वीडियोस भी बनाता रहूँगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।